गाइस, मैं हूँ RJ राइडर। और जैसे कि आप सब जानते हैं कि अभी गर्मी का मौसम शुरू हो गया है, तो मैंने अपनी छत से पानी रखना शुरू कर दिया है। तो गाइस, मैं ये चाहूँगा आपसे कि आप अगर दाना नहीं डाल सकते तो कोई बात नहीं, आप अपनी छत पे पानी तो रख सकते। तो आइए चलिए मैं दिखाता हूँ आपको कि मैंने पानी किसने रखा है। दोस्तों, मैंने ये प्यास ली है, ये थोड़ी सी गंदी हो रही है तो इसको करते हैं। और आप भी ऐसी कोई चीज़ रहते हैं जिसमें पानी रख सकते हैं ऊपर सबसे। तो गाइस, हमने तालाब को अच्छी तरह से साफ कर लिया है। अब ऊपर चलते हैं ऊपर और दिखाते हैं आपको। तो गाइस, हम ऊपर आ चुके हैं और पानी भी आ गया है और ज्वार भी आ गई है, तो चलो डालते हैं अब। तो गाइस, हमने यहाँ पर ज्वार और पानी दोनों की व्यवस्था कर दी है। इसी तरह आप भी
पानी की और दाने की व्यवस्था कर सकते हैं।